हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू ओडिया फिटनेस। तेबे आसतु जानिबा खाइबा पर तुरंत बसिबा किंबा शोइबा स्वास्थ्य पाई होइथाय अत्यंत क्षतिकारक। अति कम रे 15 मिनिट चलिबा उचित। तेबे संपूर्ण वीडियो देखिया पूर्व प्रथम आम चैनल को सब्सक्राइब करी पाखरे आसुथिबा बेल आइकन टी को बजाई दियंतु। तेबे दर्शक बंधु, खाइबा पर तुरंत बसिबा सोफा बा बिछଣା रे शोइबा द्वारा मेद वृद्धि आशंका बढ़ी थाए, कारण यार सीधा सड़क प्रभाव पाचन क्रिया उपरे पड़े। तेणु प्रत्येक थर खाइबा पर 2 मिनिट चलिबा उचित। पूर्वर विश्वास करा जाउथिला कि खाइबा पर अति कम रे 15 मिनिट चलिबा उचित, कहीं समस्त प्रकार रोगरू आमे दूरे रहिबा। एथिसह ब्लड प्रेशर, सुगर रोगी स्वास्थ्य मध्य नियंत्रण रे रहिबो। निकटरे स्पोर्ट्स मेडिसिन पत्रिका रे प्रकाशित मेटा विश्लेषण 7 अध्ययन जना पड़ी कि खाइबा पर मात्र 2 मिनिट चलिबा द्वारा टाइप 2 मधुमेह आशंका ह्रास करा जाई पारे। शरीर रे रक्त शर्करा स्तर मध्य ह्रास पाए। अध्ययन रे खाइबा पर बसी रहिबा किंबा शोइबा एवं किछि समय चलिबार प्रभाव को नहीं इंसुलिन रक्त शर्करा स्तर तुलना करा जाइछि। खाइबा पर संगे संगे शोउथुवा व्यक्ति शर्करा स्तर हठात बढ़ी जाइथिला, जहाँ धीरे धीरे ह्रास पाइथिला। अध्ययन अनुसार 15 मिनिट चलिबा उच्च रक्तचाप, मधुमेह, मोटापण भली रोग पई लाभकर होई पारे। खाइबार 60 रु 90 मिनिट मध्य टिके चलिबा उचित। एही अध्ययन रे शामिल ह्यूस्टन मेथोडिस्ट हॉस्पिटल हृद विशेषज्ञ डॉक्टर केरस पटेल कहती, प्रत्येक छोट छोट प्रयास रे लाभ रही। समय नथिले केवल ठिया होई मध्य रक्त शर्करा ह्रास करा जाई पारे, किंतु यार प्रभाव चलिबा तुलन में बहुत कम। ऑफिस रे मध्याह्न भोजन पर टिके चलिबा मध्य हितकर होई पारे बोली से कहिसेंती। तेबे फ्रेंड्स, आज रही फिटनेस वीडियोटी आपण मानकु केते पसंद आसिला हमको कमेंट माध्यम रे निश्चिंत जणांतु। जदि वीडियोटी भल लागे लाइक कमेंट शेयर निश्चिंत करंतु। से पर्यंत मु रहिली, नमस्कार।